LPP chapter. Okay. So in the last lecture, we had solved some word problems regarding this LPP, and we had discussed many more things. Okay, regarding this LPP. Now, in this lecture, we are going to solve such type of questions which are very very important and very conceptual also. Okay, for the board exams. Okay, so these are all NCERT level questions, and in NCERT you will see this type of questions very well. So today this lecture is going to be very much interesting and very impressive also. So if you like my videos, if you want me to grow at that level, then please subscribe, like and share my channel. It is my humble request to each and every student of my channel, each and every subscriber of my channel. So please share with your friends, share with your neighbors, share with your classmates, so that my channel supposed to be grown up more and more. Okay, so today let's start our first question. Shuru karte hain. Chalo likho. In a cottage industry manufactures pedestal lamp and wooden shades, each requiring the use of grinding, cutting machine and a sprayer. ठीक है, it takes 2 hours on the grinding cutting machine and 3 hours on the sprayer to manufacture a pedestal lamp. Okay, while it takes 1 hour on the grinding cutting machine and 2 hours on sprayer to manufacture a shade. On any day, the sprayer is available for at most 20 hours and the grinding cutting machines for that for at most 12 hours. Okay. Now, here, actually this part, up to this part, you will have the constraint. Okay. Just you will get the constraints, and that means you can construct the constraints inequalities by using these given conditions. Okay, whatever it is. So here actually main theme of this question is what? You have to manufacture something. Two types of things just you need to manufacture. First thing is what? Pedestal lamp. And second thing is what? Wooden shade. Okay, and now if you want to construct this pedestal lamp and the wooden shades, requirements are what? Two machines. First machine is what? Grinding cutting machines. And the second machine is what? Sprayer. Okay, now the requirements, that means the time requirements are given for this pedestal lamp and this sprayer as well, wooden shades as well. So here actually just you can see total number of pedestal lamp, total number of wooden shades, we don't know, that is not given in the question. Okay, so at first your prime duty is to consider it, to assume the total number of pedestal lamp and the wooden shades as well. Okay, so start karte hain. Let pedestal lamp equals to x, okay, and wooden shades equals to y. Okay, now the requirements are what? Just you can see the question. There are two types of machines, grinding cutting machine and the sprayer. ठीक है, तो यहां पर जो है, अगर मैं एक टेबल यहां पर कंस्ट्रक्ट करूं, जस्ट लेट अस कंस्ट्रक्ट द टेबल फर्स्ट. ओके, नाउ लेट अस कंस्ट्रक्ट द टेबल.
यहां पर लिखो ग्राइंडिंग, ग्राइंडिंग ठीक है, और स्प्रेयर, स्प्रेयर ठीक है। अच्छा, अब यहां पर दो टाइप्स का मैन्युफैक्चरिंग ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। फर्स्ट ऑब्जेक्ट क्या है, फर्स्ट थिंग क्या है, पेडेस्टल लैंप, ठीक है, और दूसरा है वुडन शेड्स। नाउ अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन यू कैन सी इट टेक्स 2 hours ऑन ग्राइंडिंग कटिंग मशीन्स एंड 3 hours ऑन द स्प्रेयर टू मैन्युफैक्चर ए पेडेस्टल लैंप। तो पेडेस्टल लैंप में ग्राइंडिंग मशीन कितना आवर यूज होता है, 2 hours यूज होता है, और स्प्रेयर में कितना यूज होता है, 3 hours यूज होता है, राइट। अब वुडन शेड बनाने के लिए देखो, क्वेश्चन में देखो, वुडन शेड बनाने के लिए 1 hour और 2 hours टोटल है, ठीक। अब जो टोटल अवेलेबिलिटी है मशीन्स का, ठीक है, वो यहां पर क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है। टोटल देखो यहां पर कितना गिवन है, यहां पर गिवन है ऑन एनी डे द स्प्रेयर इज अवेलेबल एट मोस्ट 20 hours, दैट मीन्स दिस स्प्रेयर, ये जो स्प्रे मशीन होता है ना, इसका टोटल अवेलेबिलिटी है 20 hours, दैट मीन्स स्प्रेयर जो है ना ये 20 hour अवेलेबल है, और कटिंग ग्राइंडिंग मशीन जो है ना वो 12 hours अवेलेबल है, ठीक है, ठीक है। और यहाँ पर जो है ना, यहाँ पर प्रॉफिट को लिख लो, ठीक है, ये प्रॉफिट लिख लो, यहाँ पर प्रॉफिट क्या है, प्रॉफिट है, प्रॉफिट देखो क्वेश्चन में दिया हुआ है प्रॉफिट, द प्रॉफिट फ्रॉम द सेल ऑफ लैम्प 5 rupees एंड शेड 3 rupees, दैट मीन्स लैम्प में रुपीज फाइव और इसमें रुपीज 3 प्रॉफिट होता है, ठीक है। तो यहां पर मुझे तो लग रहा है कि ऑब्जेक्टिव फंक्शन जो होता है ना वो प्रॉफिट रिलेटेड ही कुछ होगा, क्योंकि यहां पर मैक्सिमम प्रॉफिट या फिर मिनिमम प्रॉफिट ऐसा कुछ निकालना होगा। देखो यहां पर क्वेश्चन में लिखा हुआ है, एज्यूमिंग दैट द मैन्युफैक्चरर कैन सेल ऑल द लैंप्स एंड शेड्स दैट ही प्रोड्यूसेस, हाउ शुड ही शेड्यूल हिज डेली प्रोडक्शन इन ऑर्डर टू मैक्सिमाइज हिज प्रॉफिट, दैट मीन्स ही नीड्स टू मैक्सिमाइज हिज प्रॉफिट, सो दैट मीन्स द ऑब्जेक्टिव फंक्शन मस्ट बी मैक्स, दैट मीन्स मैक्स जेड, मैक्स जेड इक्वल्स टू क्या होगा, देखो यहां पर पर पीस लैंप में अगर 5 rupees प्रॉफिट होता है, टोटल प्रॉफिट 5x होगा आई थिंक, ठीक है, और शेड्स में, वुडन शेड्स में, पर वुडन शेड में रुपीज 3 करके प्रॉफिट है, तो टोटल प्रॉफिट क्या होगा, 3y, राइट। तो इट इज योर ऑब्जेक्टिव फंक्शन, इट इज योर ऑब्जेक्टिव फंक्शन, राइट, सो इट इज योर ऑब्जेक्टिव, ठीक है, इट इज योर ऑब्जेक्टिव, राइट। नाउ कॉन्स्ट्रेंट फंक्शंस, सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट्स, दैट मीन्स सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट्स। अब कंस्ट्रेंट फंक्शन यहां पर कैसे बनाओगे, हाउ टू कंस्ट्रेंट दिस कॉन्स्ट्रेंट फंक्शंस, जस्ट यू कैन सी इन द क्वेश्चन दैट that you can see this lamp requires, lamp जो है ना, lamp requires क्या है, 2 hours in grinding cutting machine and 3 hours for sprayer, ठीक है, और shade जो है ना 1 hour grinding cutting machine में requirement है और 2 hour जो है ना वो sprayer में है, so that means यहां पर देखो एक चीज मैं बता रहा हूं आपको, टोटल अवेलेबिलिटी ग्राइंडिंग मशीन का कितना होता है, एटमोस्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है देखो 12 hours, दैट मीन्स यू कांट यूज योर मशीन्स
more than 12 hours. Okay, just you have to use your machines for 12 hours or less than 12 hours. ठीक है, तो उसको अगर मैं ठीक तरह से लिखूं, कैसे लिख सकता हूं, देखो तो यहां पर सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट्स में लिखो, क्या होगा सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट्स में, टोटल ग्राइंडिंग मशीन में देखो, ग्राइंडिंग मशीन में 2x प्लस 1y लेस इक्वल्स टू 12, एम आई राइट? ठीक है, क्योंकि पार लैंप में 2 आवर करके खर्च होता है, टोटल कितना होगा 2x, सेम शेड में पार शेड में 1 आवर करके खर्च होता है, तो टोटल कितना होगा y into 1, क्योंकि टोटल नंबर ऑफ लैंप एंड टोटल नंबर ऑफ शेड्स x और y मैंने एज्यूम किया है. ठीक है, तो पहला मिल गया तुम्हें. सेकंड क्या है, सिमिलरली 3x प्लस 2y लेस इक्वल्स टू 20. ओके, सो दो कंस्ट्रेंट फंक्शंस बन गया, उसके बाद द यूनिवर्सल कंस्ट्रेंट्स x, y ग्रेटर इक्वल्स टू 0. ऑलवेज यू हैव टू राइट दिस थिंग्स. ओके, इट इज नॉट द पर्टिकुलर फॉर एनी पर्टिकुलर क्वेश्चन. ओके, दैट इज यूनिवर्सल इन एवरी क्वेश्चन, इन एवरी सॉल्यूशन यू हैव टू राइट दिस लाइन. नाउ इट इज योर दिस टू थिंग्स आर योर कंस्ट्रेंट्स. नाउ इट्स टाइम टू ड्रॉ द स्ट्रेट लाइन. तो लेट जो यहाँ पर स्ट्रेट लाइन, दैट मीन्स ये इनइक्वालिटीज निकला है ना, उसको पहले मैं इक्वलिटी दे के एज्यूम करूँगा, फिर उसके बाद मैं ड्रॉ करूँगा जो भी करना है. ठीक है, तो उसको प्रोसेस क्या है, मुझे इंटरसेप्टिंग फॉर्म ऑफ ए स्ट्रेट लाइन में सजाना है दोनों स्ट्रेट लाइन को. ठीक है, दैट मीन्स दोनों इनइक्वालिटीज को इक्वलिटी. तो दैट मीन्स यहाँ पर क्या होगा, एक्स बाई 6 प्लस वाई बाई 12 इक्वल्स टू 1. ये 0 नहीं होगा, ये 1 होगा. ठीक है, ये 1 है. तो दैट मीन्स यहां से दो पॉइंट निकलता है, एक है 6, 0. ठीक है, और दूसरा है 0, 12. राइट, सिमिलरली फ्रॉम दिस इक्वेशन 3x प्लस 2y इक्वल्स टू 20. दैट मीन्स यहाँ से हम लोग 3x बाई 20 प्लस 2y बाई 20, दैट मीन्स y बाई 10 इक्वल्स टू 1. राइट, तो यहाँ से अगर मैं दो पॉइंट निकालना चाहूँ, क्या पॉइंट मिलेगा दो, देखो तो सॉरी 20 बाई 3, 0 एंड 0, 10. ये दो पॉइंट निकलता है, दैट मीन्स यू हैव दिस टू पेयर ऑफ पॉइंट्स. नाउ यू हैव टू रिप्रेजेंट दिस पॉइंट्स, यू हैव टू प्लॉट दिस पॉइंट्स ऑन द ग्राफ पेपर फॉर ड्रॉइंग द फिगर, दैट मीन्स फॉर मनी गेटिंग द स्ट्रेट लाइन एज वेल. ओके, नाउ इट्स टाइम टू ड्रॉ द फिगर. ठीक है, तो एक्स एक्सिस वाई एक्सिस लो. ठीक है, पॉइंट्स तुम यहां पर ले लो, डिवीजन ठीक तरह से ले लो, यहां पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ओके, फर्स्ट पेयर ऑफ पॉइंट्स 6, 0, 0, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, दिस पॉइंट. ओके, इट इज योर फर्स्ट पॉइंट 6, 0 एंड 0, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. ठीक है, दैट मीन्स ये जो पॉइंट है ना, ये 0, 12 है. ठीक है, ठीक है, तो यहां से ये दोनों पॉइंट अगर मैं ज्वाइन करूं, दोनों पॉइंट ज्वाइन कर लो, एक स्ट्रेट लाइन मिल जाएगा तुम्हें. ठीक है, अब सेकंड पेयर ऑफ पॉइंट्स 20 बाई 3. 20 बाई 3 मीन्स 6.5 के आसपास ना, सो दैट मीन्स ये यहां पर ये जो पॉइंट है ना, ये सिक्स
ये पॉइंट होगा, ये बीच में 6 और 7 के बीच में अनदर पॉइंट होगा, ये होगा 20/3, 0 और उसके बाद 0.10, दैट मीन्स 10 तो यहाँ पर होगा, ये है 0.10, ठीक है। अब ये दोनों ज्वाइन करो, ठीक है, अब ये दोनों पॉइंट ठीक है अब लाइन तो ड्रॉ हो गया, अब तुम्हें इंटरसेक्टिंग पॉइंट निकाल के देखना है कि इंटरसेक्टिंग पॉइंट यहां पर क्या है, इज देयर एनी इंटरसेक्टिंग पॉइंट और नॉट, जस्ट यू नीड टू वेरीफाई दिस थिंग्स, ओके। तो लिखो हियर इसको इक्वेशन नंबर 1 दो, इसको इक्वेशन नंबर 2 दो। नाउ सॉल्विंग 1 एंड 2, सॉल्विंग 1 एंड 2, देखो यहां पर क्या आ रहा है, सॉल्विंग 1 एंड 2, 1 एंड 2, ठीक है। अच्छा नाउ क्या है, 2x + y = 12, और दूसरा इक्वेशन है 3x + 2y = 20। तो एलिमिनेशन प्रोसेस अगर मुझे अप्लाई करना है, इसको 3 से करो और इसको 2 से करो, तो क्या आ रहा है, यहाँ पर आएगा 6x + 3y = 36, और इसमें आएगा क्या, इसमें क्या आएगा, 6x + 4y = 40, राइट। नाउ माइनस करेंगे तो ये कैंसिल होगा, दैट मीन्स -y = -4, ये कैंसिल, y = 4, ठीक है, दैट मीन्स ये है y का वैल्यू। अब y का वैल्यू किसी एक इक्वेशन में पुट करो, फ्रॉम वन वन इक्वेशन कौन सा है, 2x + y = 12, दैट मीन्स 2x = 8, दैट इज x = 4, दैट मीन्स द इंटरसेक्टिंग पॉइंट इज 4.4, ये जो पॉइंट निकला है इंटरसेक्टिंग पॉइंट, ये है 4.4, ठीक है, राइट। तो अब शेडेड पोर्शन निकालने का टाइम है, ठीक है। अब शेडेड पोर्शन निकालने के लिए मैंने तुम्हें क्या बोला था कि शेडेड पोर्शन, इफ यू वांट टू फाइंड द शेडेड पोर्शन, दैट मींस द बेसिक फिजिबल रीजन ऑफ एनी एलपीपी, देन यू नीड टू सी द गिवन साइन, व्हाट इज गिवन इन द क्वेश्चन, दैट मींस नॉट इन द क्वेश्चन, व्हाट यू हैव कंस्ट्रक्टेड, ओके। हियर लेस देन साइन मींस व्हाट, टुवर्ड्स 0 एरो निकलेगा, ठीक है, टुवर्ड जीरो, दैट मीन्स दोनों लाइन्स में ही, देखो यहाँ पर लेस देन साइन है, दैट मीन्स दोनों लाइन से ही टुवर्ड्स जीरो एरो निकलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना, यहाँ पर तो मुझे लग रहा है कि ये शेडेड पोर्शन जो है ना, ये दैट मीन्स बेसिक फिजिबल रीजन, दैट मीन्स द कॉमन रीजन, ये मिलेगा, कॉमन रीजन जो है ना ये, राइट, ये कॉमन रीजन है, ठीक है, ये कॉमन रीजन है, राइट। नाउ इन दिस कॉमन रीजन, दैट मीन्स इन दिस शेडेड पोर्शन, कॉर्नर पॉइंट्स आर, यहां पर लिखो कॉर्नर पॉइंट्स आर क्या क्या है, एक तो है 6.0, दूसरा है 0.10, और तीसरा है 4.4। नाउ दीज आर ऑल द कॉर्नर पॉइंट्स, नाउ यू हैव टू प्लॉट दिस कॉर्नर पॉइंट्स ऑन द जेड, एंड यू हैव टू वेरीफाई व्हेयर दिस मैक्सिमम जेड विल बी कमिंग, ओके, बिकॉज अल्टीमेटली यू नीड टू गेट मैक्सिमम जेड, दैट मीन्स मैक्सिमम प्रॉफिट, जेड इक्वल्स टू प्रॉफिट यहां पर,
तो मैक्सिमम प्रॉफिट निकालना है, दैट मीन जेट का मैक्सिमम वैल्यू तुम्हें निकालना है, ठीक है। अब जेट का वैल्यू हम लोग निकाल लेंगे फॉर ईच एंड एवरी पॉइंट, ठीक है। नाउ शुरू करते हैं यहां पर एट सिक्स कोमा जीरो जेट का वैल्यू निकाल के देखो कितना है। एट सिक्स कोमा जीरो दैट मीन्स 30 होगा शायद, 30। 0.10 में देखो, 0.10 में जेड इक्वल्स टू क्या है थोड़ा देखो, 0.10 में शायद 30 है, 0.10 में भी 30 है, और 4.4 में जेड क्या है 5 × 4 + 3 × 4 दैट मीन्स 32। नाउ यू हैव गॉट द मैक्सिमम वैल्यू, मैक्स वैल्यू, राइट। सो दैट मीन्स यहां पर मैक्सिमम जेड किस पॉइंट में आ रहा है, मैक्सिमम जेड आ रहा है यहां पर 4.4 पॉइंट में। दैट मीन्स द रिक्वायर्ड सॉल्यूशन यहां पर क्या होगा, एक्स इक्वल्स टू 4, y इक्वल्स टू 4, ठीक है। और मैक्स वैल्यू क्या होगा, 32। दैट मीन्स द मैक्सिमम प्रॉफिट, अगर कोई बोले व्हाट इज द मैक्सिमम प्रॉफिट हियर, जस्ट यू विल टेल दिस थिंग्स दैट नो 32 इज द मैक्सिमम प्रॉफिट, 32 रुपीज इज द मैक्सिमम प्रॉफिट, ठीक है, ओके, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन जाएंगे, चलो शुरू करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, लिखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो यहां पर क्वेश्चन में बोला गया, ए मैन्युफैक्चरर ऑफ पेटेंट मेडिसिन इज प्रिपेयरिंग ए प्रोडक्शन प्लान ऑन मेडिसिन, ठीक है। ए एंड बी दैट मीन्स देयर आर टू टाइप्स ऑफ मेडिसिन, मेडिसिन ए एंड मेडिसिन बी। नाउ यू आर प्रिपेयरिंग सम मेडिसिन, तो ऑब्वियसली मेडिसिन कैन नॉट बी प्रिपेयर्ड विदाउट टेकिंग विदाउट यूजिंग द मिनरल्स, डिफरेंट काइंड ऑफ मिनरल्स, डिफरेंट थिंग्स आर देयर। एक्चुअली फॉर प्रिपेयरिंग द मेडिसिन व्हाट एवर द रिक्वायरमेंट्स आर देयर दैट आर गिवन इन द क्वेश्चन, ओके। क्या क्या गिवन है जस्ट सी, देयर आर सफिशियंट रॉ मेटेरियल्स अवेलेबल टू मेक 20,000 बोटल्स ऑफ ए एंड 40,000 बोटल्स ऑफ बी, ओके। दैट मीन्स यहां पर देयर आर सफिशियंट रॉ मेटेरियल्स अवेलेबल टू मेक 20,000 बोटल्स ऑफ ए मेडिसिन एंड 40,000 बोटल्स ऑफ बी मेडिसिन। दैट मीन्स मेडिसिन विल हैव टू बी kept in some container, bottles type. So here actually this maximum number of bottles are given. Okay, you can see in the question, if you want to prepare the medicine A, then for medicine A 20,000 bottles are available. That means whatever the total quantity you have for medicine A, that should be less than or equal 20,000 bottles. You can't prepare the excess quantity of medicine A so that the total number of bottles supposed to be not sufficient for keeping them safe, okay. तो यहां पर लिखो, सबसे पहले यहां पर let medicine A, ठीक है, medicine A लिखो total x unit, ठीक है, और medicine B टोटल वाई यूनिट, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन टोटल नंबर ऑफ बोटल्स ऑफ मेडिसिन ए इज 20,000 एंड फॉर मेडिसिन बी 40,000। कैन आई राइट दिस लाइन, ए लेस इक्वल्स टू 20,000, ओके 20,000, एंड वाई लेस इक्वल्स टू 40,000।
ठीक है, दैट मीन्स यहाँ पर मेडिसिन ए 20,000 बोटल्स अवेलेबल है और मेडिसिन बी 40,000 बोटल्स अवेलेबल. कैन आई राइट दिस लाइन लाइक दिस? दिस आर ऑल कॉन्स्ट्रेंट्स. ओके, एंड देन बट देर आर ओनली 45,000 बोटल्स इन टू विच आइदर ऑफ मेडिसिन ए और मेडिसिन बी कैन बी पुट. दैट मीन्स 45,000 बोटल्स ऐसे है जिसमें आइदर मेडिसिन ए और मेडिसिन बी दोनों ही आप दोनों में से कोई भी एक आप पुट कर सकते हैं. ठीक है, तब दैट मीन्स आइदर, दैट मीन्स यहाँ पर आइदर और केस आ गया, दैट मीन्स एक्स प्लस वाई लेस इक्वल्स टू 45,000 लिख सकते हैं, क्योंकि दो ये जो 45,000 बोटल्स है ना इसमें मेडिसिन ए भी रख सकते हैं मेडिसिन बी भी हम लोग रख सकते हैं. दैट मीन्स एक्स प्लस वाई लेस इक्वल्स टू 45,000 वी कैन राइट. फिर उसके बाद फर्दर इट टेक्स 3 hours टू प्रिपेयर एनफ मेटेरियल्स टू फिल 1,000 बोटल्स ऑफ ए. ठीक है, इट टेक्स 1 hour टू प्रिपेयर एनफ मेटेरियल्स टू फिल 1,000 बोटल्स ऑफ बी. ओके, एंड देयर आर 66 hours अवेलेबल फॉर दिस ऑपरेशन. यहां पर देखो एक चीज लिखा हुआ है कि टेक्स 3 hours टू प्रिपेयर एनफ मेटेरियल टू फिल 1,000 बोटल्स ऑफ ए, एंड इट टेक्स 1 hour टू प्रिपेयर एनफ मेटेरियल टू फिल 1,000 बोटल्स ऑफ बी. देयर आर 66 hours अवेलेबल फॉर द ऑपरेशन. ठीक है, तो यहां पर 1,000 बोटल्स बनाने के लिए ए टाइप का जो मेडिसिन है ना उसमें 1,000 बोटल्स बनाने के लिए कितना टाइम चाहिए? 1 hour. अच्छा, साइड में एक थोड़ा यूनिटरी मेथड कर लेते हैं. 1,000 बोटल्स मेडिसिन ए बनाएंगे, ठीक है, इसमें टाइम कितना चाहिए? 3 hours. ठीक है, तो 1 bottle ऑफ मेडिसिन ए क्या होगा? 3/1,000. तो टोटल नंबर ऑफ ए मेडिसिन कितना बोटल्स तुमने लिया है? टोटल एक्स यूनिट. तो एक्स यूनिट बोटल्स बनाने के लिए कितना टाइम चाहिए रे भाई? 3x/1,000. एम आई राइट? सो दैट मीन्स फॉर प्रिपेयरिंग दिस 1,000 बोटल्स टोटल टाइम रिक्वायरमेंट इज 3x/1,000 hour. राइट, सिमिलरली वी कैन कंस्ट्रक्ट फॉर मेडिसिन बी ऑल्सो. यू कैन सी 1 hour टू प्रिपेयर enough material to fill 1,000 bottles of B. That means similarly 1,000 bottles of B बनाने के लिए 1 hour time चाहिए. अब एक bottle बनाने के लिए कितना time चाहिए? 1/1,000. Right? Total bottle कितना बनाया तुमने B medicine? देखो यहाँ पर Y है, तो Y bottle बनाने के लिए क्या होगा? 1 Y. That means इसके साथ y मल्टीप्लाई कर दो, है कि नहीं? तो दैट मीन्स y/1,000 hours. सो दैट मीन्स यहां पर देखो, यू कैन सी ये है मेडिसिन बी बनाने के लिए टोटल टाइम, ये है मेडिसिन ए बनाने के लिए टोटल टाइम, एंड द टोटल टाइम अवेलेबल फॉर 66 hours यू कैन सी. सो दैट मीन्स बाय यूजिंग दिस पार्ट, देखो तो ऐसे हम लोग लिख सकते हैं कि नहीं, 3x/1,000 प्लस y/1,000, दोनों ही तो टाइम ही है, दैट शुड नॉट एक्सीड टू द 66 hours. एम आई राइट? सो इट इज योर फोर्थ कॉन्स्ट्रेंट, इट इज योर फोर्थ कॉन्स्ट्रेंट. ठीक है, बस और कुछ है क्या क्वेश्चन में? हाँ बोलो उसमें ऑपरेशन. नाउ प्रॉफिट इज 8 rupees पर बोटल ऑफ ए एंड ₹7 पर बोटल ऑफ बी. हाउ शुड द मैन्युफैक्चरर शेड्यूल हिज प्रोडक्शन इन ऑर्डर टू मैक्सिमाइज हिज प्रॉफिट. ठीक है, तो दैट मीन्स योर ऑब्जेक्टिव फंक्शन शुड बी मैक्स जेड. और मैक्स जेड यहां पर क्या होगा? देखो यहां पर लिखा हुआ है कि पर पीस पर बोटल मेडिसिन ए पर बोटल ₹8. तो यहां पर टोटल बोटल कितना है रे भाई? एक्स पर बोटल में ₹8 करके ये ₹8
plus rupees 7 per bottle of Y, that means total ये है 8x plus 7y, ये जो पार्ट है ना ये होगा तुम्हारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन. यस यू कैन आस्क मी द क्वेश्चन सर यू आर नॉट यू डिडंट प्रिपेयर एनी काइंड ऑफ टेबल्स फॉर कंस्ट्रक्टिंग एक्चुअली द कॉन्स्टेंट फंक्शंस. एक्चुअली हियर द टेबल इज नॉट रिक्वायर्ड. विदाउट कंस्ट्रक्टिंग द टेबल इजिली यू कैन सी यू कैन कंस्ट्रक्ट द कॉन्स्टेंट फंक्शंस एज वेल, एंड दैट्स व्हाई I didn't actually draw the, didn't use this table, okay? Because without using table, you can see easily, we can construct the constraint functions here, okay? So that's why we didn't use this table, okay? Now, yahan par max gen mil gaya, that means it is your objective function, right? It is your what? Objective function. It is your objective, right? Now, अब शुरू करते हैं. यहां पर देखो लेट x इक्वल्स टू 20,000, ठीक है, ये है फर्स्ट स्ट्रेट लाइन. y इक्वल्स टू 40,000, ये है सेकेंड स्ट्रेट लाइन. थर्ड स्ट्रेट लाइन है x प्लस y इक्वल्स टू 45,000. Now, if you want to convert this straight line to the intercepting form, then I think you can write like this. You can write like this equals to 1. Right? Now, fourth hai, yahan par points kya kya mil gaya? Yahan par points hai 45,000. कोमा जीरो एंड सेकेंड पॉइंट है 0,45,000, राइट. फिर फोर्थ इक्वेशन क्या है? फोर्थ इक्वेशन है 3x/1,000 प्लस y/ 1000 इक्वल्स टू 66. तो डायगोनल मल्टीप्लाई करेंगे, देखो तो 3x/66,000 प्लस y/66,000 इक्वल्स टू 1. तो यहां पर कौन सा पॉइंट मिला? यहां पर पॉइंट्स क्या क्या है, इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स? यहां पर होगा 66,000/3,0 फर्स्ट पॉइंट एंड सेकेंड पॉइंट 0,66,000, राइट. तो यहां पर देखो पेयर ऑफ पॉइंट्स तो मिल गया. अब ये दोनों ये जो स्ट्रेट लाइंस है ना इसमें पॉइंट्स जरूरत ही नहीं है, ठीक है. कैसे हम लोग यहां पर देखेंगे कैसे करते हैं उसको. लेट मी ड्रॉ द फिगर हियर. ठीक है, तो यहां पर मुझे तो लग रहा है द डिविशन यहां पर 10,000 करके लेना पड़ेगा. ओके, बिकॉज दिस यू कैन सी द पॉइंट कोऑर्डिनेट्स आर इन थाउजेंड्स. एक्चुअली दिस यू कैन सी 66,000, 45,000, दैट मीन्स ये जो स्मॉलर डिविजन है ना आप 10,000 करके ले सकते हैं. ये 10,000 करके, ये 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, ठीक है. यहाँ पर 10, 20, 30, 40, 50, 60, जस्ट लाइक दैट. ठीक है, तो यहाँ पर ऐसे लिख लो ये 10,000 लिया है. ठीक है, ये सब 10,000, ये 20,000, ये 30,000, ठीक है. तो लिखने से थोड़ा मुश्किल ही आसान हो जाएगा. ठीक है, तो लो भाई यहाँ पर तो हो गया. ठीक है,
पॉइंट्स 10,000 करके तुम डिविजन ले लो, क्योंकि यहाँ पर देखो डेटा जो है ना बहुत खतरनाक डेटाज है, ठीक है। अच्छा तो शुरू करते हैं। पहला स्ट्रेट लाइन, जो फर्स्ट स्ट्रेट लाइन है ना, उस फर्स्ट स्ट्रेट लाइन का क्या होगा, देखो फर्स्ट स्ट्रेट लाइन x इक्वल्स टू 20,000, इसका मतलब क्या बनता है, वॉट एवर द वैल्यूज ऑफ y आर देयर यू कैन चूज नो प्रॉब्लम, बट द वैल्यू ऑफ x इज फिक्स्ड एट 20,000, ठीक है। तो दैट मीन्स x का वैल्यू 20,000 दैट मीन्स यहां पर फिक्स्ड है, और y का वैल्यू ऊपर जितना भी तुम लो, नीचे जितना भी लो, एज यू विश, ठीक है। तो दैट मीन्स ये जो स्ट्रेट लाइन है ना कुछ ऐसा बनेगा, सीधा ऐसा एक बनेगा, ठीक है। फिर y 40,000 दैट मीन्स यहां पर ये 40,000 यहां पर होगा, दैट मीन्स ऐसा, ठीक है, ठीक है। ये दोनों स्ट्रेट लाइन बन गया। अब जो है ये 45,000, 0 एंड 0, 45,000। अच्छा 45,000 कहाँ पर होगा, यहाँ पर होगा 45,000 ऑब्वियसली, बीच में है कि नहीं। तो 45,000 और यहाँ पर भी 45,000, तो ये एक पॉइंट, ये एक पॉइंट। अब दोनों को ज्वाइन करो, ठीक है, ज्वाइन कर लिया दोनों को। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्या है, ये 66,000/3। अच्छा 66,000 दैट मींस 22,000, ये कितना होगा 22,000, 22,000 कहां पर होगा, आसपास यहां पर ही होगा, दैट मींस ये है ना, आसपास यहां पर ही होगा 22,000, 0 और 0,66 दैट मींस ये तो 40 है, 50, 60, 66 मतलब आसपास यहां पर होगा। तो ये होगा 0,66,000, ठीक है। तो ये दोनों ज्वाइन करेंगे, यार तत् ठीक है। तो ये सब है तुम्हारा स्ट्रेट लाइंस। अब मुश्किल ये हो रहा है यहां पर, इंटरसेक्शन पॉइंट्स तो यहां पर हजारों दिखाई दे रहा है, इंटरसेक्शन पॉइंट्स यू कैन सी थाउजेंड्स ऑफ इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स। तो यहां पर इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स हैं, निकालना तो पड़ेगा, है कि नहीं। तो सबसे पहले काम करते हैं, यहां पर बहुत सारे इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स है ना, लेट अस फाइंड द शेडेड रीजन, निकाल लेते हैं पहले शेडेड रीजन, ठीक है। शेडेड रीजन निकालने के लिए मैंने क्या बोला था, लेस देन मतलब 0,0 के साइड में और ग्रेटर देन मतलब ऑपोजिट साइड ऑफ 0, है कि नहीं। तो फर्स्ट इक्वेशन लो, ये तो लेस देन 0 है, दैट मींस एरो कहां पर आएगा, हाउ कैन यू ड्रॉ द एरो हियर, दैट मींस जस्ट लाइक दैट, ठीक है। सेकंड में ये इस तरफ आएगा एरो, ठीक है। थर्ड में सब में ही तो लेस देन ही है कि नहीं, सब 0,0 के साइड में होगा, दैट मीन्स ये भी 0,0 के साइड में होगा और ये भी 0,0 के साइड में होगा, है कि नहीं। हाँ, सो दैट मीन्स यहां पर तो शेडेड पोर्शन जो है ना, मुझे थोड़ा जो है ना ये दिखाई दे रहा है, देखो तो मतलब ये एक्यूरेट फिगर तो नहीं हो सकता है ना, हम लोग जब सॉल्व करेंगे ना थोड़ा गाइड हम लोग को मिल जाएगा कि कैसे करना है, क्योंकि यहाँ पर तो एक्यूरेट मेजरमेंट तो मैंने लिया नहीं, ग्राफ पेपर आई डोंट हैव द ग्राफ पेपर, ओके जस्ट प्रोसेस को देखो कैसे होता है। तो दैट मीन्स आसपास ऐसा कुछ है, तो यहाँ पर देखो कॉर्नर पॉइंट्स ये एक निकल रहा है, ठीक है, वेरीफाई कर लेंगे हम लोग, ये एक कॉर्नर पॉइंट निकल रहा है और ये एक कॉर्नर पॉइंट निकल रहा है, ये एक कॉर्नर पॉइंट निकल रहा है और ये एक कॉर्नर पॉइंट निकल रहा है, दैट मीन्स 1, 2, 3, 4 कॉर्नर पॉइंट्स, ठीक है। तो यहां पर लिखो कॉर्नर पॉइंट्स क्या क्या है,
एक तो है 0,40,000, 0,40,000, दूसरा है 20,000,0, 20,000,0, देन ये दो हम लोग को नहीं पता, वी डोंट नो दिस टू पॉइंट्स, वी नीड टू फाइंड बाय सॉल्विंग दिस इक्वेशंस, ओके। अच्छा यहाँ पर देखो, ये पॉइंट निकालने के लिए, दिस पॉइंट, कौन सा इक्वेशन यहाँ पर मतलब सॉल्व करना पड़ेगा, ये जो है ना, ये इक्वेशन नंबर 3 है, दैट मीन्स इसको नंबरिंग कर दो, ये इक्वेशन नंबर 1, इसको इक्वेशन नंबर 2 और इसको इक्वेशन नंबर 3 और इसको इक्वेशन नंबर 4, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, मुझे लग रहा है कि इक्वेशन नंबर 2 और इक्वेशन नंबर 3, 2 और 3 पहले सॉल्व करो, तुम्हें मिल जाएगा ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट, ठीक है। तो लिखो सॉल्विंग 2 एंड 3, सॉल्विंग 2 एंड 3, ये कैसे मिटाएं, ये भाई कैसे मिटाएं, बोलो तो मुझे थोड़ा, तो मिटता भी नहीं है, ये मिटता नहीं है तो, हाँ अच्छा इसको मिटा देते हैं, लो सॉल्विंग 1 एंड 3, सॉल्विंग 1 एंड 3, सॉल्विंग 1 एंड 3, नो नॉट 1 एंड 3, 2 एंड 3, 2 क्या है, y इक्वल्स टू 40,000, y इक्वल्स टू 40,000, और उधर 3 क्या है, x प्लस y इक्वल्स टू 45,000। अच्छा मुझे बोलो तो यहाँ पर x का वैल्यू क्या होगा, y का वैल्यू अगर मैं यहाँ पर रिप्लेस करूँ, x का वैल्यू 5,000 आ रहा है, दैट मीन्स ये जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट है ना, इसका कोऑर्डिनेट क्या है, 5,000, 40,000, ठीक है। नाउ ये सॉल्व करो, ये मतलब कौन सा होगा, इक्वेशन नंबर 3 और 4 होगा, ठीक है। नाउ सॉल्विंग 3 एंड 4, सॉल्विंग 3 एंड 4, ठीक है। अच्छा 3 क्या है, x प्लस y इक्वल्स टू 45,000, ठीक है, और ये क्या है, 3x प्लस y इक्वल्स टू 3x प्लस y इक्वल्स टू 66,000, ठीक है। दोनों के बीच माइनस करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, दैट मीन्स माइनस ट्वाइस एक्स और इधर माइनस 45 और इधर 66, 45 और 66, 19,000, ठीक है ना, 45 और 20 होने से 21 माइनस 21,000, ठीक है, माइनस कैंसिल, x इक्वल्स टू 21,000 बाय 2, दैट मीन्स आंसर कितना आएगा, यहाँ पर तो 105, ठीक है, देन 0,0, 10,500, राइट। सो दैट मीन्स ये जो पॉइंट है ना, इसका कोऑर्डिनेट मिल गया तुम्हें 10,500, कोमा वाई का वैल्यू कितना है, वाई का वैल्यू इसमें बिठा दो, ठीक है, इसमें बिठा दो वाई का वैल्यू तो मिल जाएगा, एक्स का वैल्यू बिठा दो वाई का वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है, बिठाओ जल्दी से, जल्दी फाइन, ठीक है। सो y इक्वल्स टू, ये जो इक्वेशन है ना, ये इस इक्वेशन से y का वैल्यू निकाल दो, ठीक है, y का वैल्यू क्या होगा,
टोटल यहाँ पर 45,000 है, उसमें से x है 10,500, तो y का वैल्यू कितना होगा? 34,500, राइट? ठीक है, ठीक है ना? ठीक है, ठीक है, तो ये पॉइंट है 34,500, दैट मीन्स सब पॉइंट्स मिल गया। तो यहां पर कॉर्नर पॉइंट्स लिख लो 5,000, 40,000 और 10,500, 34,500, right? These are all the corner points. Now our prime duty is to check where the maximum z is coming. Okay? तो शुरू करते हैं our final touch. ठीक है? तो ये तो z है, z तो मुझे चाहिए होगा ना? तो लिखो एट पहला पॉइंट 0,40,000, ठीक है, इसमें जेड इक्वल्स टू कितना आ रहा है? ठीक है, वाई का वैल्यू 40,000 है, तो दैट मीन्स 28,1,2,3,4 20,000, 20,000, 0, ठीक है, इसमें जेड इक्वल्स टू कितना है? 16, देन 0,0,0,0, राइट? फिर 5,000, 40,000, मतलब इसमें बिठा रहे हैं जेड का वैल्यू, दैट मीन्स ये जो एक्स का वैल्यू और वाई का वैल्यू है ना, इसके जगह ये जो पॉइंट का कोऑर्डिनेट्स हैं वो बिठा रहे हैं और जेड का वैल्यू निकाल रहे हैं, है कि नहीं? तो ये पॉइंट्स अगर मैं बिठाऊँ, ये पॉइंट अगर मैं जेड के ऊपर बिठाऊँ, जेड का वैल्यू क्या निकलेगा? यहाँ पर है 40,000 प्लस 28,000, ठीक है, तो टोटल यहाँ पर 32,000 ये बन रहा है कि नहीं? बस फिर उसके बाद और एक पॉइंट बाकी है, ये वाला 10,500, 34,500, तो एट 10,500, 34,500 z equals to क्या होगा? 8 × 10,500 plus 7 × 34,500, 7 है, इट इज नॉट y, ठीक है, अब मल्टीप्लाई करो, देखो भाई कितना आंसर आ रहा है, ठीक है, 0,0,84, देन प्लस 0,0,5, ठीक है, तो प्लस करेंगे 0,0,5,5
8 0 then 0 then 5 then 8 एक दो तीन चार एक दो तीन चार एक दो तीन चार ओ तो इसका आंसर होगा 0 0 0, ये दो जीरो मिलके 0, ये 5 और ये 0 मिलके 5, देन ये 1 और ये 4 मिलके 5, देन ये 4 और 8 मिलके 12 और इधर 3, दैट मीन्स ये होता है मैक्स। मैक्सिमम जेट कौन सा है, देखो यहाँ पर मैक्स जेट निकालना है ना, दैट मीन्स ये तो नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये दैट मीन्स मैक्स जेट ये आ रहा है, ठीक है। तो दैट मीन्स ये होता है आपका फाइनल आंसर, किस पॉइंट में, एट एक्स इक्वल्स टू 10,500 एंड वाई इक्वल्स टू 34,500, ठीक है। तो फाइनल यहाँ पर लिख लो, सो द वैल्यू ऑफ एक्स इज 10,500 कॉमा y equals to क्या होगा 34,500। सो इट इज द फाइनल सॉल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशन। सो दिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द बोर्ड एग्जाम्स। सो जस्ट रिमेंबर दिस थिंग्स, इफ यू वांट टू गेट द कॉमन क्वेश्चंस देन यू नीड टू सॉल्व दिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस, ओके, सो दैट यू कैन गेट द कॉमन क्वेश्चंस एज वेल, ओके। तो इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल डिस्कस अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इन दिस स्ट्रक्चर, इन दिस फिगर, इन दिस ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशंस, यू कैन सी एवरीवेयर, यू कैन सी दैट द बाउंडेड पोर्शन, दैट मीन्स दिस शेडेड पोर्शन जो है ना, ये बाउंडेड है, ठीक है। दैट मीन्स चारों तरफ से कोई ना कोई स्ट्रेट लाइन से यह बाउंडेड है, ठीक है। अब हम लोग सीखेंगे, शेडेड रीजन तो तुम्हें मिलेगा, but that will not be bounded. If the bounded shaded region is not there, then how can you get the corner points? Because it is not bounded, there is no limit. Anywhere you may get the corner points. So in that case, how can you solve, how can you find the maximum or minimum values? Okay, that will be discussed in the next lecture. So for today's lecture, there is sufficient. Let's meet in the next lecture, okay? So, meet the next lecture mein. Till then, stay safe, stay healthy. Bye and Jai Hind.